क्या आपने कभी सोचा है कि जो आवाज़ गूगल मैप्स में आती है वो रियलिटी में किसकी आवाज़ है? तो गाइस, वो आवाज़ कैरन जैकबसन की है, जिनका पूरा नाम है कैरन एलिजाबेथ जैकबसन, जो एक ऑस्ट्रेलियन बॉर्न न्यूयॉर्क बेस्ड इंटरटेनर, सिंगर, वॉइस ओवरिस्ट और मोटिवेशनल स्पीकर है। इन्हें द जीपीएस गर्ल के नाम से भी जाना जाता है। अगर आपको गूगल मैप्स में अपनी आवाज़ देने का मौका मिले तो आप अपनी वॉइस देंगे या नहीं, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। ऐसे और भी फैक्ट्स को जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें।